Raju, what's your project in college? Retrofitting? Yes, sir. Okay, you prepare something for retrofitting? What you know about retrofittings? According retrofitting means that any building, any damaged building, we can retrofit, and then it is will be increased. Okay. Which IS code we use for, what are the IS codes important for retrofittings? You know about that? Right or not? Okay. Right now you learn the softwares Revit and AutoCAD and StatPro, right? Yes. And ETABS. So can you tell me the difference between STAT and ETABS? There's difference that we easily or easily analyze static analysis in StatPro, and but there is a big much error in dynamic analysis, but in ETAP we can easily analyze dynamic pushover, time history, and static analysis also. Okay, what is dynamic analysis? Dynamic analysis is that when we analyze any building, anything in vibration mode, that it's all direction, that's the static dynamic analysis. In all directions. Yeah. What do you understand by second order analysis? You know what? You don't know what, right? Mm. You don't know. Okay. And what do you understand by time history analysis? Time history analysis is that any earthquake happening in past, that this result we put in current building, and we know that how the building behavior, that is the time history. Okay, so what type of behavior we try to know in time history analysis? In past earthquake, which data is put the current building, which the building is resist this earthquake or not, that we determine that. Correct. What is P delta effects? P delta effect that we generally analyzes that how much that how much sway. Okay, no, so what is the need of expansion joints in any structures? That expansion joint is that when you provide expansion joint that such a bending moment there force, in that case would one building to other building not transferred, and it if any building fail, that other building not affected by if we give the expansion joint. Okay, what is damping? You know about damping? Yes, and maximum damping in RCC structures? The damping is 5% RCC structure. RCC in what is? What is damping? That is damping is on time of register. On time of register. What is base year? Base year is the like on type of static lateral force, that is that. Mathematically, Vb is equal to Ah into W, that Ah is equal to horizontal acceleration, and W is a unit of seismic load. And here the Ah is equal to Z by 2 I by R into Sa by G. Z, where we determine that zone, I, where determine that important factor, R determine that response reduction factor, and Sa by G, which depend on soil. Excellent. And how. That's enough. Excellent. Raju, why should I hire you? Because firstly, which skill are you required? That skill already I have, and I am so much dedicated on my work and hardworking person, and that's why. Yeah, okay. What's your selling expectations? As per industry norms, very good. Your technicals is good, but there are some questions you don't know. Okay, so try to know the second order analysis and analysis. I'll just give you feedback later. Very good. Thank you. Okay, now Bharti, are you ready for mock? Brother Bharti. Okay, Nitin.
Are you ready? Okay. Yes, Bharat is ready. Hello. Bharti? हेलो Yes, Bharti. Ready for more? नो सर Okay. You need time. जी Okay. Preeti? Are you ready? नहीं सर थोड़ा सा 5 मिनट बाद हाँ मैं कर हाँ लूंगी। ओके ओके कोई बात नहीं. ओके नाउ मोहित, अब तुम रेडी हो जाओ. मुझे पता है कुछ लोग भी जस्ट मॉर्निंग वेकअप टाइम है. मोहित चलो, राजू ने बहुत अच्छे आंसर्स दिए, बहुत ही अच्छा लगा. काफी हार्ड क्वेश्चन मैंने इनसे पूछा और इन्होंने उसको भी बहुत अच्छे से परफॉर्म किया. हेलो गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग नितिन, रेडी हो गए? यस सर अभी अभी सो के उठा जस्ट सर। मुझे सर लग रहा अभी है. ठंडी में थोड़ी लेट हो जाती है सर उठने पर। मुझे देखो, रेडी हूँ. यस सर आप और रात को मैं, मेरा जो लास्ट मतलब सोने का टाइम था, आई थिंक 12:10 12:20 था. नहीं, राइट नाउ तुम मतलब मैं 6 o'clock से उठ गया, लगभग 6:30 से. यस सर चलो कोई बात नहीं. वैसे मैं टी शर्ट में हूँ, तुम टी शर्ट में नहीं रह सकते हो. नो सर मैं बिहार में उस रबे टी शर्ट बहुत खतरनाक ठंडी पड़ती है. कल मैंने अपने घर पे वो ब्लोअर भेजे, क्योंकि क्या बोलते हैं, मतलब वो आग ताप रहे थे गाँव में, लेकिन फिर भी वो एक तरफ से आग ताप रहे, ठंडे हो जा रहे हैं. तो फिर मैंने ब्लोअर भेजे, मैंने कहा रजाई के अंदर रख दे उसको, जिससे कि उसके सर अंदर अभी पूरा. तो उतना नहीं हुआ, अभी तो सर पूरी ठंडी आई नहीं है, अभी वही हाँ, अभी सर 10 डिग्री सेल्सियस तक है, पर हो जाती है सर इधर तो 2 डिग्री 3 डिग्री सेल्सियस। 10 कम है क्या? 10 is like, समझते हो, मतलब हालत खराब सर हो जाएगी. पुणे के लिए तो बहुत है सर, पुणे के लिए तो 10 डिग्री बहुत है। अरे यहाँ पर ना अभी इस टेम्परेचर में बाहर जाता हूँ ना, तो लोग जैकेट ब्लेजर पहने रहते हैं. मैं ही शायद इकलौता रहता हूँ जो टी शर्ट में घूमता हूँ. तो क्या बोलते हैं, और मैं तो अभी फैन भी सर चलाता उधर हूँ. उधर रात में जरूरत होती है सर, दिन में तो कभी नहीं होती है सर स्वेटर हाँ, जैकेट ब्लेजर का। लोग फिर भी पहनते हैं. कुछ लोग जो यहाँ के प्रॉपर है ना, उनको ज़्यादा ठंड लगती है. ठीक है, और क्योंकि हम लोग तो इतना झेल के आए हैं कि फिर पता नहीं चलता सर अपने बॉडी उसके लिए तैयार होती है। है. तैयार होती है तो सर अब हम इस. भी रेडी है। ओके गुड. इस समय 19 टेम्परेचर है, मैं देख रहा हूँ. 19 मतलब ओके है ना, एसी चलाता है आदमी 19-20 पे, है ना? यस सर तो मतलब एक तरीके से मतलब अच्छा मौसम बोल सकते हो उसको. ओके नितिन, जस्ट टेल मी, व्हाट इज सेकेंड ऑर्डर एनालिसिस? सर सेकंड ऑर्डर एनालिसिस सर सेकंड नहीं बोलता सर ये ओके. डिफरेंस बिटवीन स्टैटिक एनालिसिस एंड डायनेमिक एनालिसिस. सर इन स्टैटिक एनालिसिस 1 मिनट सर स्टैटिक एनालिसिस हम लोग डिजाइन करते हैं सर उसमें सर मैं बोल नहीं पा रहा हूँ। ओके नो इशू. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हाट इज द यूज ऑफ पर्ज कमांड इन ऑटोकैड? पर्च कमांड व्हाट इज द यूज ऑफ ओवरकिल कमांड इन ऑटोकैड? ओवरकिल. ओवरकिल सर उसपे हम ओवरकिल करते हैं जो एक्स्ट्रा लाइंस और ये सब खत्म किल हो जाते हैं सर उसके लिए यूज करते हैं ओवर। ओके, व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स? एक्स्ट्रा लाइंस को हटाने के लिए व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स? सॉरी सर व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स? 1 मिनट सर
क्या हो गया, तुम आंसर ही नहीं कर पा रहे हो? तो तुम पहले रेडी हो जाओ, मैं मोहित से पूछता हूँ फिर तुमसे पूछता हूँ। हेलो मोहित। हेलो। हाँ नितिन, तुम्हारा आंसर नहीं आ रहा है, आवाज आ रही क्या प्रॉपर? नहीं हेलो नितिन। सर एक मिनट सर, आवाज मेरे को नहीं आ रही आपकी। ओके चलो मैं तुमसे बाद में पूछता हूँ, ठीक है? वेट कर लो, विल स्टार्ट विथ मोहित, देन तुम्हारा क्वेश्चन आंसर करते हैं। हेलो, गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड गुड मॉर्निंग मॉर्निंग। सर। मोहित, टेल मी समथिंग अबाउट योर सेल्फ विच इज नॉट मेंशन इन योर रिज्यूमे। सर इन माय सीवी आई हैव मेंशन ऑल द इम्पोर्टेंट थिंग रिगार्डिंग माय सेल्फ एंड समथिंग इज मिसिंग दैट इज अबाउट मी एंड सम आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन माय सेल्फ दैट्स फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक्स टू गिव मी दिस अपॉर्चुनिटी टू इंट्रोड्यूस माय सेल्फ एंड माय नेम इज मोहित एंड करेंटली आई एम डूइंग जॉब इन एट एक्रोवर्क वेयर आई डू सम स्ट्रक्चर वर्क ड्राफ्ट वर्क एंड विजिट साइट इन स्ट्रक्चर वर्क आई डू मॉडल एनालिसिस एंड डिजाइन यूजिंग वेरियस सॉफ्टवेयर लाइक स्टैट प्रो ई टेप्स फॉर फुटिंग आई यूज सेफ एंड स्टैट फाउंडेशन फॉर डिटेलिंग आई यूज आर सी डी सी एंड फॉर ड्राफ्टिंग आई यूज ऑटोकैड फॉर 3D डिटेलिंग आई यूज रेविट स्ट्रक्चर एंड मॉड फॉर मॉडलिंग आई यूज स्केचअप एंड रेविट आर्किटेक्चर सो यू नो एंड वेरियस वेरियस सॉफ्टवेयर, राइट? यस सर गुड मोहित। मोहित, व्हाट इज द फाइल फॉर्मेट ऑफ ई टैब्स? सर ETABS इज द फाइल फॉर्मेट ऑफ ETABS इज ETD EBD EDD EBD EBD यस डॉट EBD डॉट यस EBD। एंड व्हाट आर द फाइल फॉर्मेट ऑफ ऑटोकैड? सर फॉर फाइल फॉर्मेट ऑफ ऑटोकैड इज डॉट DWG एंड डॉट DXF Very good. That I was expecting from you. What's the use of purge command? We use purge command to remove all the irrelevant element from the project. What is the use of data extraction command in AutoCAD? For that, we use data extraction command to know all the data which is usage in that project. Very good. Okay. When we go for color printings, there are some points required for printing commands. You know that points? If you want to print the colors. Yes, I do, but for when client say I want some color print, then Okay. I do that. Difference between static analysis and dynamic analysis. Sir, as you know, statics means there is no movement with respect to motion, and in dynamic there is motion with respect to, there is movement with respect to motion. So in a static analysis, we do general earthquake analysis in all direction, and in dynamic analysis, we generally work on its stiffness and mass Stiffness to and resist mass. mass to resist that lateral forces. Okay. How we can control the mass of the structures? In what sense? I mean, Means suppose like we require to reduce the time period. So as you know, there is a formula Tn equal to under root m by k, right? Mass by stiffness. yes. So how can we reduce the mass of the structures? We can reduce the sizes, na? If Yes, sir. we We can improve the column size, beam size. As you know, that T is directly proportional to mass.
So if T increase, mass will also increase. So and also stiffness is also directly proportional to mass. So if your question is to how to play with mass, like mass improvement or decrement, we have to work on time period. Correct. So if suppose we want to increase the stiffness at that time, what is the right step? So we will reduce time period. We will reduce the time. How can we reduce? Stiffness is inversely proportional to square of stiffness. Yes. So and when you want to increase the stiffness, you can increase the structure steel, na? When you increase the Structure st steel, yes. if when you just enhance your steel quality, suppose there is steel using Fe500, you can use 550, right? 550D. Yeah, Yes, sir. if you use 550 D, or that is more good. 550D. There is a SD also, 550 SD. Okay, Yes, sir. Yes, so sir. if you increase that means you are increasing the stiffness of the structures. Okay, difference between ordinary structures and ductile detailings, ordinary detailings and ductile detailings. Ordinary structure, Ordinary detailing, sorry. ordinary detailing is now outdated, in which we do a general in ordinary detailing we use general detailing, in which we don't look about stirrups, hooks, and there is something more thing. In ductile detailing we do 135 degree in give 135 degree hooks in stirrup. There is maximum 100 mm in the column depth, where and we use D, where we use beam depth at the junction, and the middle of the column joint B, which we know that there we use 100 mm, and I mean zone A and zone B, there our main focus in column, and in beam also we see at the junction where stirrup space is low. And sir, Okay, I'm no issue. not explaining. Okay, no issue. You know that, but I know, but you're not yes prepared sir, for that explanations, right? yes sir. Okay, they can ask the question like this. Yeah? They can ask ki, difference between statics and dynamics, difference between stat and etaps. That type of questions Yes, yes. definitely they are going to ask. Difference between shear force and bending moment. Okay. Yes, sir. So they can ask the question like that. Try to prepare for that. Okay, we use the code IS 875. What is the use of IS 875 part 4? Can you tell me? In part four, we use the yes, no load. Part one is for dead load, two is for imposed load, third one is wind load, and fourth is snow load. Yes, sir. Then part 5. And part five, for part five is for special forces. Load combinations. Load combination. Yes. Gotcha. IS 1893 2016, right? No using size. I want for building structures. Which part required? First of all, 1893. Which part? Part one. Part one. Very good. Okay. Why should I hire you? Because first of all, it's great opportunity to work like your reputed company, where I can enhance my work and showcase my skills, experiences, towards your company, for your company, and I am fulfilling all the requirement and job description which is mentioned by you and your company. Okay, what are the file format in Revit? Last question from me. File format of Revit is .rbt. I said, what are the file formats of Revit? What are RBT, RFT, RTF? Sorry, sir. Okay, try to prepare. Okay, Preeti, are you ready? Thank you, sir. Okay, Preeti, are you ready for mock?
Yes, sir. Good morning. Good morning. First question from you, the difference between STAT and ETFs. Difference between STAT and ETFs is in STAT we basically more work on stiffness metrics, and in ETFs its background mostly works on wait a second. Okay. And in ETFs we mostly work on FEA method. What is FEM? FEM is finite element method. What is? Actually, basically, finite element method is a one kind of subject which we have studied on M.Tech. In finite element method, we find out the like minute. Like for example, finite element method we basically mostly use on shear wall or slabs. In design of that FEM method is used. सी सिंपल डिफिनेशन बता दो, एफईएम मतलब क्या होता है? एफईएम मतलब होता है न्यूमेरिकल कैलकुलेशन फॉर गेटिंग द अप्रोक्सीमेट डाटा ऑफ एनी स्ट्रक्चर्स। ठीक है, ये क्या है? न्यूमेरिकल एनालिसिस है, एफईएम कुछ और नहीं है। ठीक है, फाइनाइट एलिमेंट मेथड क्या है? हाँ, न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल. न्यूमेरिकल मेथड, या फिर बोल सकते हो मैथमेटिकल न्यूमेरिकल मेथड फॉर गेटिंग द अप्रोक्सीमेट डाटा ऑफ एनी फाइनाइट एरिया। ठीक है, कोई भी एक एरिया है या फिर एनी सब एरिया, सब एरिया बोलते हैं। सब एरिया मतलब किसे कि बहुत कुछ है डिजाइन करने को, एक पर्टिकुलर एरिया को डिजाइन करते हैं ना हम लोग। जी. ठीक है, तो हमारा बस सिंपल सा मेथड ये होना चाहिए कि एफईएम मतलब क्या होता है। एफईएम मतलब फाइनाइट एलिमेंट, सबको पता है। तो एफईएम इज व्हाट, दिस इज द न्यूमेरिकल मेथड मेथड फॉर गेटिंग द अप्रोक्सीमेट डाटा ऑफ एनी सब जी रीजन और एनी एरिया। क्लियर? अब एफईएम जो होता है, एफईएम को थोड़ा और एक्सप्लेन करो। एफ क्या है? फाइनाइट, सबको पता चल गया। ठीक जी है, ई क्या है? एलिमेंट्स होता है। ठीक है, तो फाइनाइट मतलब क्या होता है? एफ को समझो, थोड़ा सा और डिफाइन कर देता हूँ। फाइनाइट मतलब होता है इस इनफाइनाइट दुनिया में, ठीक है, कोई एक फाइनाइट मतलब जो डिफाइन हो उस एरिया को जी डिजाइन करना, ये एफ रिप्रेजेंट करता है। एम क्या है? ठीक है, सॉरी, ई क्या है? ई है एलिमेंट। ठीक है, कोई पर्टिकुलर एलिमेंट। तो एलिमेंट मतलब होता है कि नोट्स, देखते हो ना हम लोग एलिमेंट्स बनाते हैं ना, एफईएम को अगर पढ़ा होगा तो देखो रेक्टेंगल बनाते हैं और ट्रायंगल्स बनाते हैं। तो जी कोई भी नोट्स क्रिएट करना और नोट्स क्रिएट करके उसके एनालिसिस करना, दैट इज कॉल्ड एलिमेंट्स। ठीक है, जी और एम क्या है? मेथड। मेथड फॉर इंजीनियरिंग्स, फॉर एनी इंजीनियरिंग्स, पूरी इंजीनियरिंग, सारे इंजीनियरिंग मिला लो, हर एक इंजीनियरिंग में तीन तरह की एनालिसिस की जाती है। अब बोलो कौन कौन से तीन? तो एक होता है आपका एफईएम एनालिसिस, मतलब फाइनाइट एलिमेंट एनालिसिस, जिसको हम लोग तुमसे पूछ रहे हैं। दूसरा होता है क्या बोलते हैं, एनालाइज मेथड, जिसमें एनालिसिस करते हैं, जिसके लिए तुम स्टैट और ईटीएफ यूज करते हो ना, कि हम एनालिसिस करेंगे इस स्ट्रक्चर्स का। तो ये दूसरा जी मेथड है किसी भी स्ट्रक्चर्स की डिजाइन करने का, पहला मेथड है एफईएम। तीसरा मेथड है टेस्टिंग। ठीक है, टेस्ट करो क्या पास होगा कि फेल होगा, तो उसको बोलते हैं टेस्टिंग। तो यही तीन मेथड होते हैं जो कि मेथड को एक्सप्लेन करते हैं। ई एलिमेंट हो गया, नोट्स और ट्रायंगल और क्वार ट्रायंगल जैसे बनाना चाहो, और एफ समझ में आ गया, किसी भी इनफाइनाइट एरिया में कोई एक फाइनाइट एरिया को डिजाइन करना। तो सिंपल डिफिनेशन बता दो कि न्यूमेरिकल मेथड फॉर गेट अप्रोक्सीमेटिंग द अप्रोक्सीमेट डाटा ऑफ एनी स्ट्रक्चर्स का था। इंस्ट्रक्चर्स ठीक है। ओके, डिफरेंस बिटवीन स्टैटिक एनालिसिस एंड डायनेमिक एनालिसिस। स्टैटिक एनालिसिस इज बेसिकली अ मेथड इन विच वी अप्लाई अ काइंड ऑफ फोर्स डिस्प्लेसमेंट इन अ स्टैटिक इन अ स्टैटिक लोडिंग वाइल इन डायनामिक एनालिसिस वेल इन डायनामिक एनालिसिस वी प्रोवाइड द टेस्टिंग एंड एनालिसिस ड्यूरिंग अ पर्टिकुलर रन टाइम ऑफ सर इसको फिर से बताऊँ क्या मैं हाँ, यू एक्सेस बतानी भाई। हाँ, स्टैटिक एनालिसिस में हम लोग बेसिकली जो मास डिस्प्लेसमेंट लोड फोर्सेस इसके रिगार्डिंग हम लोग स्ट्रक्चर को अप्लाई करते हैं एंड स्ट्रक्चर परफॉर्म्स इन स्ट्रक्चर
sorry, in statistical analysis is performed the structure subjected to external displacement such as differential supportive settlements, and in dynamic analysis loads are applied in the harmonic motion. Like in dynamic analysis we provide time history analysis and response spectrum analysis. फंस गई, ऐसा नहीं एक्सप्लेन करना, बहुत सिंपल में एक्सप्लेन करो ना। मैंने सिंपल पूछा तो सिंपल एक्सप्लेन करो। सिंपल क्या है? स्टैटिक मतलब क्या है? व्हेन स्ट्रक्चर इज स्टेबल वी जस्ट डिजाइन द स्ट्रक्चर, वी जस्ट ट्राई टू एक्सेलरेट द फोर्सेस फ्रॉम एक्स एंड वाई डायरेक्शन एंड दैट डाटा इज कॉल्ड स्टैटिक एनालिसिस। स्ट्रक्चर्स क्या है? स्टेबल है, फर्स्ट ऑर्डर एनालिसिस, खत्म। और इसके आगे बोलने की जरूरत ही नहीं है। डायनेमिक एनालिसिस मैंने बोला तो बोल दो कि दिस इज सेकंड ऑर्डर एनालिसिस, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें हमारा मास जो होता है वो मैक्सिमम के लिए भी क्या बोलते हैं, हम लोग मास अप्लाई करते हैं एक्स वाई जेड तीनों डायरेक्शन में अप्लाई करते हैं, तो दैट इज कॉल्ड सेकंड ऑर्डर एनालिसिस बस, ठीक है। स्टेबल, इसमें स्ट्रक्चर स्टेबल है, इसमें स्ट्रक्चर स्टेबल नहीं है, इसमें हर मोड से देखते हैं और इसमें एक्स वाई जेड तीनों से देखते हैं, इसमें एक्स वाई से देखते हैं, खत्म। इसे तो एक्सप्लेन मत करो, फंस गई बीच में जाके ना जी। तो ना मतलब देखो सामने वाला कितना डीप में आना चाह रहा है, प्लस उसको ना राइट आंसर चाहिए। जिस तुमने एफईएम में बोला कि दिस इज द सब्जेक्ट ऑफ एमटेक, तो उससे उसको क्या लेना देना है, ठीक है। ओके, व्हाट आर द न्यू चेंजेस इन आईएस 1893 2016? The new changes in 1893 2016 as compared to 1893 2002 is that the moment of inertia is mentioned in IS 1893, like moment of inertia for steel and concrete structures are mentioned. In concrete they have defined for a column and beams, like how much amount of a moment of inertia we should take. And the second point that is that I find changes is there is elaborate way of explanation for the time period. Like in IS 1893 there is only one method for to find out the time, but in IS 1893 they have mentioned different time period for different structures, like for steel structure and for RCC structure, for moment resistance frame is different, and for shear wall it is different. What is and moment of inertia? Okay, thank you. Moment of inertia. Moment of inertia is the center of. Is the center of mass of the particular structure, like we used to find out BD cube, but well. What is radius of gyration? सुना है कभी word radius of gyration? हाँ, radius of gyration सर ये एकदम मास का क्वेश्चन है। तुमने खुद ही एक्सप्लेन किया ना, हमेशा याद रखो कि जो हम एक्सप्लेन करने वाले हैं उसी से क्वेश्चन पूछा जाएगा। क्वेश्चन कभी बाहर से नहीं बनता है। पहले बताओ इनर्शिया होती क्या है? इनर्शिया एक स्ट्रक्चर के पर्टिकुलर सेंटर पे जो किसी भी स्ट्रक्चर्स का एक्सेलरेशन पास होना होता है ना, एक्सेलरेशन पास होता है एंगुलर एंगल पे। एंगुलर मतलब टेढ़े एंगल्स पे। देखो हमेशा इनर्शिया कभी ऐसे नहीं देखा होगा, इनर्शिया कैसे देखा, ऐसे एंगुलर एंगल्स पे ना। तो एंगुलर एंगल पे अगर कोई भी क्या बोलते हैं एक्सेलरेशन पास हो रहा है तो उसे बोलते हैं हम लोग मोमेंट ऑफ इनर्शिया। अब ये ट्रांसफर सही तरीके से हो इसलिए उसको हम प्रॉपर स्पेस प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि वो एंगुलर चलता है, ठीक है, टेढ़ा, ठीक है। तो एंगुलर एंगल पे कोई भी क्या बोलते हैं एक्सेलरेशन पास हो तो उसको हम बोलते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया। और दूसरा क्वेश्चन मैंने पूछा था गायरेशन, गायरेशन मतलब होता है कितने एरिया को कवर करके वो चल रहा है, ठीक है। देखा अगर सोम पढ़ा होगा सोम में तो सो मास रहता है, तो कितने एरिया को कवर करके मास को ट्रांसफर कर रहा है तो उस पूरे एरिया को बोलते हैं रेडियस ऑफ गायरेशन, गायरेशन, ठीक है। चलो कोई बात, व्हाट इज पी डेल्टा इफेक्ट्स?
पी डेल्टा इफेक्ट इज बेसिकली अ सेकेंड डिग्री ऑर्डर विच वी यूज टू फाइंड आउट इन इन डायनामिक एनालिसिस. इट इज वन ऑफ द काइंड ऑफ डायनामिक एनालिसिस विच वी यूज. एंड इन पी डेल्टा इफेक्ट And in P delta effect, it is a abrupt changes that happens due to ground shaking and overturning effect in a structure during second degree disorder. What? Sorry, second degree order. What is degree of freedom? Degree of freedom is like. Like degree of freedom is the कितने directions में वो release होगा, कितने directions में उसके movement generate होंगे, that is called degree of freedom. Freedom कितने directions में free हो सकता है, x में, y में कि z में, कि केवल x और y, क्या फिर केवल x और z, समझ गए? तो वही degree of freedom है. Degree of freedom means इसको explain कर सकते हो कि like simply supported में हमारा 3 होता है. In how many areas it can be released, that is called degree of freedom. ठीक है, हमने तो ये पूछा भी नहीं कि कितने में क्या होता है, बस degree of freedom बताना था. इस तरह के real interview जो होते हैं वो इस तरह से होते हैं, है ना सर? तो ये रियल इंटरव्यू के क्वेश्चंस कैसे प्रिपेयर करें, क्योंकि मैं तो सब क्वेश्चन में अटक गई. तो यही तो है इम्पोर्टेंट कि आपको इसके नोट्स बनाने पड़ेंगे. ठीक है, आपको इसके नोट्स बना के प्रिपेयर करने पड़ेंगे. अभी मैं और डीप में नहीं गया. क्यों? और डीप में कौन जाता है, जब आप इन क्वेश्चंस को पास करते जाओगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन इसके बाद आते हैं. ठीक है, तो आपको कुछ नहीं करना है. मेरे पास जो मॉक्स के, जो मैं पुराने बच्चों के मॉक ले चुका हूँ, क्योंकि देखो ये सब लास्ट में भी पूछे जाएंगे ना, स्टार्टिंग में पूछूंगा तो उनको वैसे भी हवा नहीं लगेगा. तो उन क्वेश्चंस के सेट्स को तुम बना सकते हो, मतलब क्वेश्चंस के सेट को. सर मैंने बनाए आपके सारे मॉक के टेस्ट के वो बनाई हूँ मैं, मतलब नोट्स मेरे पास है रेडी. कई कुछ मैं भूल जाती हूँ, ये वाला भी पॉइंट है, बट जैसे आप क्वेश्चन दिए उसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आया वहां पे मैं अटक गई, और ये मेरे साथ होता है. तो इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए मतलब मैं कैसे प्रिपेयर्ड रहूँ, कि मैं जो बता, जैसे कि सपोज मैंने टाइम पीरियड का बताया, सामने वाला उसको टाइम पीरियड को खोद के पूछ लेगा कि बता इसका कितना टाइम पीरियड है, ऐसा वो. देखो इसके लिए तुम्हें रेडी रहने पड़ेगा. पहले बात तो सीधी सीधी बात है कि हम जिन टर्म्स को यूज करने वाले हैं, ठीक है. अब देखो मैंने ना कोई भी क्वेश्चन तुम्हारे आउट ऑफ द सिलेबस नहीं पूछा है, तुमने सब नहीं, कुछ नहीं, मेंशन सर, किया हुआ है कि ये सॉफ्टवेयर मुझे आता है. अब उस सॉफ्टवेयर से रिलेटेड तो आदमी पूछेगा ही पूछेगा. जी ठीक है, तो ये तुम समझो कि कोई भी एक इंटरव्यूअर जो अच्छा एक इंटरव्यूअर होगा, मैं तुमसे ये नहीं पूछा कि रोड में कैमरिंग क्यों प्रोवाइड करते हैं. क्यों? क्योंकि अगर मैं पूछता हूँ तो मैं ही गलत हूँ भाई. सीधी सीधी बात है, आपने पढ़ाई की हुआ है स्ट्रक्चर्स का, रोड में कैंपरिंग मैं आपसे क्यों पूछूं? ठीक है, तो आपको क्या देखना पड़ेगा कि हमारा जो पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर क्या क्या हमने मेंशन किया हुआ है अपने क्या बोलते हैं रिज्यूमे में, दूसरी चीज क्या क्या स्किल्स एक्स्ट्रा हमने मेंशन किया हुआ है. चलो अब क्या होगा, इनको इलेबरेट करो कि इनका सिलेबस क्या हो सकता है. ठीक है, जैसे सपोज तुमने ईटीएफ्स मेंशन किया, ठीक है, अब ईटीएफ्स का सिलेबस क्या क्या हो सकता है, मैं सिलेबस भेज दूंगा, मेरे पास रखा हुआ है. ठीक है, अब क्या होगा, उन सिलेबस के अंदर ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये फिक्स है. जी ठीक है, बस हो गया, तैयारी हो जाती है. जैसे तुम लोग कॉलेज में पढ़ते थे तो क्या करते थे, जैसे यूनिट वन एग्जाम में आने वाला है तो यूनिट वन में क्या क्या आने वाला है, ठीक है, ये पता चल गया. अब उन उन चीजों पे क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, वही क्वेश्चन बैंक से तैयार कर लेते थे, राइट. तो आपको क्या करना पड़ेगा, मैं सिलेबस भेज देता हूँ, ठीक है, उसको देख लो. और उसमें सर आप पूरा भेजिएगा, ऑटो कैड का, स्टैट प्रो का, ताकि हम लोगों को एक अपना यूनिक स्टेप बाय स्टेप एक एक को कवर कर करके फिर रखना पड़ेगा. एक सेट है पूरा, उस सेट में पूरा सिलेबस दिया हुआ है स्टार्ट टू इन तक. ठीक है, बस उसको देखो, उसमें जितने टॉपिक्स हमने लिखे हुए हैं, ठीक है, उन टॉपिक्स को क्या करो, सी प्रिपेयर कर लो. ठीक है, अभी तो हमने एक और अच्छा काम, और उसके बाद देखो कि उनमें से कौन सा टॉपिक तुम्हारा प्रिपेयर नहीं है, उनको हाईलाइट कर लो अपने हिसाब से. अभी तो हम लोग एक और अच्छी चीज कर रहे हैं, अभी जो न्यू बैच में वो इन्वेंट किया, क्या कि अभी आपने जो पढ़ा तो उसमें सपोज आपने लेक्चर वन पढ़ा, तो लेक्चर वन में क्या क्या पढ़ा, ठीक है, तो अब क्या होगा कि उसकी पूरी एक्सेल सीट तैयार कर दे रहे हैं. ठीक है, आपको भी शेयर करूंगा. ठीक है, तो वो एक्सेल सीट में अब तुम अच्छे से इंडिकेट कर सकते हो ना, अच्छा ये पढ़ा था, ये आता है क्या मुझे, पर्च कमांड पढ़ा था, डाटा एक्सट्रैक्शन पढ़ा था, ठीक है, ओवरकिल पढ़ा था, तो क्या तुम्हें आ रहा है कि नहीं आ रहा, हाईलाइट करके तुम पता कर सकते हो ना.
क्वेश्चन बस उसके अंदर से ही आते हैं, कोई बाहर से नहीं पूछेगा, एक भी क्वेश्चन आपके बाहर से है ही नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से, हाँ दूसरी चीज ये होती है कि इंटरव्यूअर क्या करता है, थोड़ा सा आपको डिप्रेस भी करता है, क्योंकि वो जानना चाह कि नॉर्मल माइंड में तो कोई भी आंसर करेगा ना, एक होता ना कि पता ना हो उस केस में, अगर कोई इंटरव्यू क्वेश्चन पूछ रहा है तो फिर थोड़ा सा अच्छा हो जाता है ना, थोड़ा सा माइंड पे प्रेशर लगता है, ठीक है। तो थोड़ा स्कूल इसके लिए तैयारी करो, क्योंकि अभी हाँ क्या बोलते हैं, जब टफ क्वेश्चन आ रहे हैं तो बहुत कम हो रहा है कि संभल पा रहे हो, है ना। तो इसको थोड़े से ना नोट्स इनके तैयार करो कि ये क्वेश्चंस क्या, जैसे आज का ही क्वेश्चन अभी इसको मैं गूगल पे अपलोड करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो देखना इसमें से कौन कौन क्वेश्चन, मैंने मोहित से, मोहित से मैंने बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछे, उससे भी अच्छा राहुल राजू से पूछा, तुम लेट आई, राजू से इतना बड़े बड़े क्वेश्चन पूछा और उसने बहुत बेहतरीन आंसर्स दिए। तो उन क्वेश्चंस के सेट्स को तैयार कर सकते हैं, कि अभी 15 क्वेश्चन तो यहीं तैयार, घर पे ही तैयार हो गए तुम्हारे, मतलब घर पे बैठे आराम से तैयार कर सकते हो, 15 क्वेश्चन रेडी है ना। ठीक है सर। तो ऐसे ही करो, और उसके बाद अगर उसमें कोई आंसर, जैसे मैंने FEM तुमको एक्सप्लेन कर दिया क्यों, मुझे समझ में आ गया कि शायद तुम लोग इसको सही से ना एक्सप्लेन कर पाओ, तो ऐसे ही ना जी चीज़ों को एक्सप्लेन कर लो खुद से ही, ठीक है। हाँ ठीक है सर। मोहित बोलो, मोहित कुछ बोलना चाह रहे हाँ सर, बोल रहे थे कि सर कुछ वो MNC का इंटरव्यू क्वेश्चन नहीं होगा आपके पास? ये MNC का ही है ब्रदर, पूरा हार्डकोर MNC का क्वेश्चन है, ठीक है। अच्छा, ये सर। ये सब हार्डकोर MNC के इंटरव्यूज हैं। अभी क्या बोलते हैं, तुम किसी भी MNC में जाओगे, तुमको चाहिए अगर glassdoor.com पे चले जाओ, ये सारे क्वेश्चंस तुमको मैच करेंगे और पूछेंगे क्या बताओ तुम। सर ये सर खोज रहे थे, कल भी हम खोज रहे थे naukri.com पर भी, जो इंटरव्यू का सेक्शन है, इंटरव्यू क्वेश्चन का, जो MBCS पर दे जाता हाँ MBCS का थोड़ा सा अच्छा है, नौकरी डॉट कॉम अगर पता, या फिर MBCS का भी अगर बताऊँ तो, MBCS का अच्छा क्यों है, क्योंकि उसके में कुछ टेक्निकल टीम है। नौकरी डॉट कॉम वगैरह में क्या करते हैं, वो लोग गूगल से ही कॉपी पेस्ट मारते हैं, ठीक है। वो उनके अच्छा यहाँ कैसे सर। होते हैं, नॉन टेक्निकल एम्प्लॉय हैं, उनको वेबसाइट पर कुछ लिखवाना है तो क्या किए कि किसी को हायर कर लिए, लिखवा दिया वेबसाइट पर, तो उतना वर्थफुल नहीं रहता है। सर ambitious.com या ambitionbox.com? एम्बिशन हो, एम्बिशन BCS। हाँ वही, मतलब कि जो साइट पे सैलरी वगैरह सब एक्सप्लेन करता है वही वाला ना। यस हाँ, हाँ एम्बिशन बॉक्स है वो। हाँ मैंने उसमें एक तो एक तुम लोगों को दिया था, होगा याद होगा, 200 कंपनियों का लिस्ट वहीं से निकाल के मैंने दिया था कि कौन कौन सी कंपनियाँ स्ट्रक्चर्स में काम करती है, तो 200 कंपनियों के लिस्ट दिए थे। कल रात को मैंने तुम लोग के लिए करीब करीब 20 या 25 ओपनिंग सर्च करके दिया था ग्रुप में। सर वो मैंने काफी कुछ कुछ में अप्लाई किए है, और हाँ बाकी मैं आज कर दूंगी, कर दो उसमें थोड़ा 200। रेज्यूमे में चेंज कर करके जो रिक्वायरमेंट है हाँ उसके हिसाब से। मैंने पूरा उसको पहले देखा, और आई थिंक तुमने देखा हो तो मैक्सिमम MNC है उसमें से, ठीक है। तो मैंने पूरा सर्च करके तब दिया कि ये कंपनी वर्थफुल है कि नहीं, ये कंपनी वर्थफुल है कि नहीं, तो फटाफट उसमें क्या करो अप्लाई कर दो। फिलहाल मैं कुछ क्वेश्चंस का सेट कोशिश करता हूँ कि तुम लोग के लिए तैयार करके दे देता हूँ, आंसर खुद से तैयार करना, क्योंकि क्वेश्चन तैयार, आंसर तैयार करने लगूंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा, क्वेश्चन में सर टाइप कर सकता आंसर हूँ। कर लेंगे, हाँ क्वेश्चन आप बता दीजिएगा क्वेश्चन में एक टाइप कर स्लॉट देता हूँ। स्लॉट के हिसाब से, कि कहाँ हाँ से कहाँ फंसे, तो फिर कहाँ पे, जैसे मैं अभी फंसते गई, मैंने हाँ खुद ही गड्ढा खोदा और खुद ही फंस ठीक गई। है, तो मैं क्वेश्चंस का सेट तैयार कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि वो क्वेश्चन का सेट तैयार करना कैसे कि टाइप करना आसान है ना, और उसके बाद क्या बोलते हैं उनके आंसर्स तुम सर्च करो। हाँ आंसर मेरे से एक्सप्लेन करवा लो कि सर इसको एक बार एक्सप्लेन कर दीजिएगा, समझा नहीं, तो एक्सप्लेन करने में क्या होगा, टाइप कम करना पड़ेगा, लेकिन क्वेश्चन को मैं टाइप कर देता हूँ तुम लोग के लिए, इतना मैं कर सकता हूँ कि डायनेमिक्स में क्या पूछ सकते हैं, स्टैटिक्स में क्या पूछ सकते हैं, पूरा एक सेट तैयार कर दे रहा हूँ, और उन सेट्स को तुम तैयार कर लो। मैक्स पॉसिबिलिटीज ये है कि 80% क्वेश्चन उसी के अंदर से रहेंगे, क्योंकि मेरे दिमाग में अभी भी क्वेश्चन चल रहे हैं, तो क्वेश्चन अगर मैंने डाल दिया तो क्या बोलते हैं पक्का एक वही से क्वेश्चन पूछेंगे, उसके बाहर से नहीं पूछ पाएंगे, ठीक है। सर जैसे रेविट का पूरा प्रॉपर रेविट क्वेश्चन का का तो सेट तुम बनता छोड़ है दो, रेविट का क्वेश्चन का सेट पूरा देखा कि नहीं तुमने, रेविट वाला क्वेश्चन का सेट। सर? मैंने उसका क्वेश्चन का सेट नहीं देखा है, लेकिन काफी अच्छे से वो मतलब डिटेल्ड में, वैसा स्ट्रक्चर का भी अगर रहेगा तो हाँ मतलब हम लोगों को हेल्प हो रेविट जाए। का, रेविट का तो ऐसा बना दिया है कि उसके बाहर से अभी तक कोई लड़का नहीं बोल पाया कि उसके बाहर से कोई क्वेश्चन बना पूछा गया है, हाँ सर, ठीक है। कल का असाइनमेंट मैंने सेंड कर दिया, आप चेक कर लीजिएगा। पूरा चलेगा प्रॉपर तो नहीं है, फाउंडेशन वाले में मुझे प्रॉब्लम आ रही थी फाउंडेशन के रीबार लगाने में, तो कोई वो बात नहीं, थोड़ा सा ट्राई दो बताइएगा क्या, मुझे। चलेगा। देखो हम, मैंने ये नहीं कहा ना कि पूरा कंप्लीट ही कर दो, मैंने कहा ट्राई करो, देखो अभी थोड़ा थोड़ा तो आइडिया लगा होगा ना कि हाँ ये प्रॉब्लम जी मैं फेस कर रहा हूँ, कर रही हूँ, तो लोग सर, क्या कर एक और प्रैक्टिस भी चीज, कर। क्या हम लोग हर एक कॉलम और हर एक बीम में खुद पूरा प्रोडक्ट डिजाइन करेंगे क्या? क्योंकि नहीं वो तो नहीं कॉपी पेस्ट अच्छे से हो ही नहीं रहा था सर, उड़ नहीं जाता था मेरा वो तो एक्चुअली कॉपी पेस्ट नहीं मतलब। होता है, तुमको डिफाइन करना आना चाहिए। उसके बाद क्या होता है कि कंपनीज के अंदर प्लगइन्स होते हैं, ठीक है, क्योंकि
क्योंकि वो उनको टाइम बचाना है ना, हर एम्प्लॉय का, अगर एम्प्लॉय 250 कॉलम है तो क्या वही दिन भर करता बैठेगा, ठीक है। तो उनके पास क्या होता है, प्लगइन होता है। तो प्लगइन क्या करता है कि इससे एक बार तुमने सेट कर दिया प्लगइन्स में, अभी नेविगेट वाला प्लगइन, तुम्हारा कौन सा वर्जन नेविगेट का है, 2020 नेविगेट यूज करके देखो। क्लास में ऑनली आज लेक्चर 4 और लेक्चर 5 सबको वॉच करना, तो वॉच करना, तो उसमें मैंने यूज करके दिखाया हुआ है। नेविगेट में ठीक है एक बार सर। सेट कर दो, उसके बाद जैसे जैसे फुटिंग पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिक रैंक पर पढ़ता चला जाएगा। कॉलम पे क्लिक कर दोगे, एक बार सेट कर दिया ना, तो जो देखो कैसे होंगे कॉलम, 4 टाइप के कॉलम मान लो होंगे तुम्हारे पूरे प्रोजेक्ट में, ठीक है। हाँ तो अब एक टाइप का सेट करके जितने वो है कॉमन उनको क्लिक कर दो, फिर दूसरे टाइप का सेट हाँ करके दूसरा कर दिया। इस तरीके से केवल 4 बार सेट करना है, 250-300 कॉलम फटाफट होते चले जाएंगे। बट ये जो नेविगेट है ये फ्री प्लगइन है, तो इसके थोड़े से इसमें गलतियां भी हैं, ठीक है, क्योंकि हमने काफी यूज करके देखा इसको। तो बट ये है कि सेंस तुमको पता चल जाएगा कि हाँ ऐसे ऐसे करना होता है। लेकिन उससे पहले अगर मैन्युअली ड्रॉ करना आ रहा है, तो क्योंकि इंटरव्यू में तुमको प्लगइन नहीं देंगे, दिक्कत ये होती है, ठीक है। हाँ तो इंटरव्यू क्या देंगे, बोलेंगे बनाओ, क्योंकि एक ही तो बनाना है वहां पे, ठीक है। तो आपको ड्रॉ करना भी आना चाहिए, नेविगेट तो बहुत आसान है, कोई भी चला सकता है, ठीक है। तो बनाना नहीं पड़ता, सब पुटिंग के लिए वहां पर नेविगेट रहता है, वो आपको हेल्प करेगा। ऑटोडेस्क का खुद का एक रिवार का प्लगइन है, पहले फ्री था, अभी वो पेड कर दिया है, मैंने लेक्चर में साथ दिखाया भी होगा। तो क्या बोलते हैं वो, बट ठीक है, हम नेविगेट से प्रैक्टिस कर ले रहे हैं फ्री में, जी ठीक है। ठीक है सर। मैंने मैं डाउनलोड तो कर लिया, अभी यूज नहीं किया, मैन्युअली कर रही थी। चलो ठीक, चलो मैं क्वेश्चन बैंक आज तैयार करने की कोशिश करता हूँ, एटलीस्ट जी 50 तो तैयार कर दूंगा। अगर 100 तैयार कर दिया ना, तो उसके बाद से कोई कुछ नहीं पूछेगा, देखता हूँ कितना रेडी कर लूंगा। तो उतना देता रहूंगा, पढ़ते रहना, थोड़ा थोड़ा करके बनाते रहेंगे, और क्या पार्ट्स सर। वगैरह। और मॉस में क्या क्या पढ़ना चाहिए, जैसे SFD BMD का तो प्रैक्टिस में कर रही हूँ, जैसे मैंने वो प्रवीण डाला था उस दिन, काफी सारे क्वेश्चन जैसे मोमेंट लगा के, जनरली उसी टाइप के ओवरहैंगिंग बीम वगैरह के क्वेश्चन काफी ज्यादा पूछे मैं लिख जाते दे हैं। रहा हूँ, मैं डाल दे रहा हूँ उसके अंदर, ठीक है। मैं क्या बोलते हैं, सोम में कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, मैं वो भी डाल दे रहा हूँ, ठीक है। और RCC में कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक, प्लस स्टेट प्रो रिटेस्ट में क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं टॉपिक्स के सेट दे दे रहा हूँ, उनको करो। जो उसमें से नया समझ आए वो मेरे से पूछ लेना। जी ठीक है सर, हाँ मोहित ओके। बोलो। बस सर कह रहे थे कि वो मेरा ना रेविट में एडिट रेंज, व्यू रेंज जो होता है, हाँ जैसे प्लान में बीम डालते हैं तो दिखता ही नहीं है, फिर उसको कुछ नहीं सेट करना, करना पड़ता है। बगल में विजिबिलिटी ग्राफिक्स है, विजिबिलिटी ग्राफिक्स उसको क्लिक करो और वहां पर सेलेक्ट ऑल कर दो। तो मतलब क्या हो वो जाएगा, ऑल है सर, ऑल नहीं है, अगर ऑल है तो फिर वो हाइड ही नहीं होगा। और वो क्या मतलब बोलते हैं, व्यू रेंज में अनलिमिटेड किया है, अनलिमिटेड व्यू रेंज। हाँ व्यू रेंज अनलिमिटेड, और विजिबिलिटी ग्राफिक्स में सब ऑन, खत्म, कभी गायब ही नहीं होगा। वो सर बार बार हमको हर प्लान पे जाके एडिट रेंज में जाके उसको कट प्लेन होता है ना, उसको हाँ थोड़ा बढ़ाना जीरो या बढ़ाना फिर माइनस में करना। नहीं, उसको हाँ अनलिमिटेड कर दो, वो वाली खत्म हो जाएगा, ठीक है। अनलिमिटेड में क्या होता है कि जो दिखेगा सबके सब उसमें दिखना ही दिखना, उसका मजबूरी हो तो ये जाएगी। सर ये प्रोजेक्ट में स्टार्टिंग में ही करना होता है कि कभी भी करेंगे तो एक मुझे। बार अनलिमिटेड कर दिया तो हमेशा अनलिमिटेड ही रहता है, चेंज ही नहीं होगा जब तक दोबारा उसको चेंज नहीं करोगे तब तक, ठीक है। और प्लान बाय प्लान करेंगे तो हमेशा चेंज करना पड़ेगा। नहीं आपको जरूरत नहीं ना, एक बार चेंज कर दिया ऑटोमेटिक हो गया, खत्म, हमने अनलिमिटेड ही कर तो रखा है सब अपने में। तीनों में कर देंगे, तीन हाँ अनलिमिटेड, अनलिमिटेड अनलिमिटेड अनलिमिटेड। अनलिमिटेड उसका मतलब ये हो गया कि भैया जो दिख रहा है सबके सब क्या बोलते हैं, हमको दिखाओ, है ना। तो उसमें हमें कोई यस सेंस ही सर। नहीं है, तो जुकाम भी हो गया तुमको कल, वो एक लड़के का हुआ था वहां पर तुम्हारा, जहाँ हुआ था BASE था ना, हाँ हाँ बेस्ट डिजाइन। उसका भी चल रहा है ओपनिंग्स, अभी मैंने कल डाला हुआ है ग्रुप में BASE का, हाँ तुमने देखा नहीं है, देख लेना, हम छोड़ दिए, उतना टर्म एंड कंडीशन के साथ कौन काम करेगा। ठीक। नहीं उसको तुमको लास्ट में बोला था कि नहीं तुमने, कि क्या बोलते हैं ये चीज चाहिए हमको। नो सर, एक तो सर सैलरी भी थोड़ा कम था, उससे अच्छा तो हम यही पढ़े। ठीक है, लेकिन मैं बोलूंगा कि अप्लाई करो, कल मैंने 25 ओपनिंग दिए, सबको अप्लाई करो। और अभी मैं और ओपनिंग साथ सर्च करने वाला हूँ, मेरा कोशिश ये है, क्योंकि तुमको पता है कि मेरा जो BIM बैच है पूरी तरीके से प्लेस हो गया है, ठीक है। केवल एक सिंगल लड़का बचा हुआ है, वो भी उसकी वजह से बचा हुआ, क्योंकि उसका सेमेस्टर एग्जाम चल सर रहा है, बीम का तो बहुत देखते हैं, बहुत होपलेस ऐसे है भी स्ट्रक्चर में भी देखते हैं तो रेविट सर। रहता वाइड ही रेंज है है। सर, बीम में एकदम वाइड रेंज है, वो लोग वाइड रेंज, हर कोई मुंह उठा के बीम मॉडलर ही मांग रहा है। हाँ। अब और सर हम प्रेशर उसमें को भी कैसे ले करें, रहा है, कहाँ हम लोग जाएं, को ऐसे वाला प्रेशर में, हाँ लेना ही जैसे चाहता है। स्ट्रक्चर में फ्रेशर को नहीं ले रहा है। ठीक है, स्ट्रक्चर्स में फ्रेशर्स को बहुत कम एंट्री होती है। मेरा तो पॉइंट आउट कर दिया था सर, हम जो ये लिखे हुए थे ना हाँ कि हम ये किए थे पार्ट हाँ टाइम इंटर्नशिप, हाँ तो वो मेरा लास्ट डेट देखा कि 6 महीना हम तो मार्च से अगस्त तक का दिए हुए थे, तो वो देखा कि तब तो
अगस्त में तुम्हारा कंप्लीट हुआ तब तो तुम्हारे पास एक्सपीरियंस 4 ही महीना का हुआ। हाँ हम बोले कि अच्छा आप डेट ही हटा देते। तो स्ट्रक्चर्स में दिक्कत पता है क्या होती है, अभी एक लड़का स्ट्रक्चर्स में एंट्री लिया तो उसको तो ईयर क्या, बैक का मिल सकता है इंटर्नशिप? नहीं, ऐसे नहीं, कैसे होता है कि हमारी कंपनी ना रजिस्टर्ड है और एमएसएमई भी है, क्या होता है ना, हमारे जितने इम्प्लॉई हैं सबका डिटेल्स उसके अंदर है, एमएसएमई के अंदर है, ठीक है। तो हमें जब हम कंपनी रजिस्टर्ड करते हैं ना, तो हमें नंबर ऑफ इम्प्लॉयज अपने बताने पड़ते हैं और उसके बाद ही हम क्या बोलते हैं आगे प्रोसीजर करते हैं, क्योंकि कंपनी का ना ऑडिट होता है हर साल, तो उसमें हमारा जो सीए होता है वो साइन करता है ऑडिट में, तो कुछ भी अगर वैसे उस सर्टिफिकेट देना जरूरी होता कैसे है। जैसे हम अप्लाई किए तो कंपनी तो इंटर्नशिप का मांगेगा नहीं ना सर्टिफिकेट? इंटर्नशिप का सर्टिफिकेट मांगते हैं ना, अभी मैंने कई लोगों को बना दिया जिसका जिसका रिक्वायर्ड हुआ, ठीक है। तो इंटर्नशिप सर्टिफिकेट क्यों मांगते हैं कि एक्चुअली तुमने किया हुआ है कि नहीं किया हुआ है, ठीक है। अभी लोग इस पे ना ऐसे भी करते हैं कि वो गलत काम भी करते हैं, लोग गलत काम कैसे करते हैं कि पैसे लेके इंटर्नशिप का सर्टिफिकेट, बट वो कैसे, अपन रेपुटेटेड लोग हैं, कल को एक नहीं बार नहीं नाम खराब हो गया तो फिर जिंदगी भर के लिए हो जाएगा ना वो। सर, तो बैक मंथ का नहीं मिल सकता, थोड़ा ज्यादा जनवरी अभी तुम्हारा मिल 6 मंथ का हो सकता गया ना, 6 मंथ से ज्यादा इंटर्नशिप होता ही नहीं है, ठीक है। 6 मंथ से ज्यादा अगर इंटर्नशिप कर रहे हो, वो भी फ्री इंटर्नशिप कर रहे हो, तो तुम खुद गलत कर रहे हो ना, ठीक है। तो मतलब है ना सर? कंपनी वो नहीं कह रहे, उतना लंबा का नहीं कह रहे, हम कह रहे हैं जनवरी से 6 मंथ हाँ हाँ कर कैसे कर सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत नहीं, सकते हैं ना? हाँ वो कर सकते हो, हाँ तो इंटर्नशिप दिखाना ट्रस्टी तुमको क्लियर पूरा दिखा, करेंगे तो उसी। क्योंकि अभी देखो इंटर्नशिप तो तुम्हारा लगभग लगभग हम लोग खत्म भी ही है, ठीक है। वो तो मैं जानबूझ के क्यों चला रहा हूँ पता है क्यों, अभी मैं चाहूँ तो मैं अभी तो मेरे अभी स्ट्रक्चर्स के लिए क्यों टाइम दे रहा हूँ, मैं चाहता तो फटाफट लेक्चर खत्म करवा के फ्री हो जाता, बट मेरा फ्री होना एम ही नहीं है ना, मेरा एम है कि आप लोग प्लेस हो जाओ। तो इसलिए मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि क्या बोलते हैं, 4 महीने की जगह 5 महीने लग जाए, 5 के लिए 6 भी लग जाए, क्या फर्क पड़ता है हमको, कौन सा किसी को सैलरी देना है। तो हमारा मेन एम ये है ही नहीं कि सिलेबस खत्म करना, सिलेबस खत्म करना होता तो फिर वो सिलेबस देखते आज ये टॉपिक डिस्कस करेंगे, चलो यूनिट 1 खत्म, यूनिट 2 खत्म, फिर तो 3 महीने नो में ही सर, हो ये तो जाता। हम लोग भी बात करते हैं कि सर काफी सही और काफी अच्छा पढ़ाए। हम लोग भी बात करते हैं ग्रुप हाँ में भी, हम लोग का है कुछ दोस्त नहीं हमारा एम ही नहीं है ना कि तो। क्या बोलते हैं सिलेबस पे फोकस करो, सिलेबस तो कोई भी खत्म कर लेगा यार वो और सर तो। रेविट आर्किटेक्ट का जहाँ बात था उसमें सर मेरा आर्किटेक्ट में मन नहीं लगता, इसलिए उतना उसको कवर ठीक है ना, तो रवि करने की स्ट्रक्चर्स को कोशिश करो, की। रवि स्ट्रक्चर्स को करो, स्ट्रक्चर तो सर कर रहे ना, जैसे हाँ शुरू हुआ हम बनाना शुरू कर दिए। आर्किटेक्ट में सर पता नहीं मेरा मन ही नहीं लगता, ऑफिस में भी मिलता है ना डिजाइन सबको, हम करते हैं। अभी इंटीरियर का होटल का मिला हुआ हम कर ही नहीं रहे। देखो मैंने इसको क्यों ऐड किया हुआ, उसका मेन रीजन क्या है कि कल को तुम्हें इन केस ऐसा हुआ कि तुम्हें जॉब अब चाहिए ही चाहिए, ठीक है, तुम्हारे पास कोई एक स्किल ऐसी होनी चाहिए कि बस जॉब फट से हो जाए, और वो स्किल है रैबिट आज के टाइम के हिसाब से। इसलिए मैंने सिलेबस में ऐड क्यों करता बताओ, स्ट्रक्चर्स के सिलेबस में रैबिट आर्किटेक्चर क्यों ऐड किया हूँ, बस यही माइंडसेट था कि कल को ऐसा हुआ कि वर्स्ट कंडीशन आ गया, या फिर दूसरा मेरा माइंडसेट ये था कि कल को तुमने खुद का कुछ स्टार्ट किया, ठीक है, तुम्हारा मुझे पता है तुम नहीं करोगे मुझे, लेकिन बाकी अगर किसी ने कुछ स्टार्ट किया तो कल को उसको ये माइंडसेट पे नहीं होना चाहिए कि क्या बोलते हैं यार मैं मॉडलिंग करके नहीं दे पाऊंगा। बिलीव करो अगर आप खुद का बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो और अगर मॉडलिंग आप नहीं दे रहे हो, कितना हुआ अच्छा कॉलम दे दे रहे हो, क्या फर्क पड़ता है उसको, तो पता ही नहीं कॉलम का मतलब क्या है, ठीक है। वो तो बोले कि पावा खड़ा कर दो इधर, इधर एक पावा खड़ा कर दो, एक इधर लटक बीम डाल दो, खत्म, ठीक। उसको पता ही नहीं इसका मतलब क्या है, उसको उसको सिर्फ दिखता है 3D कैसे बनी हुई है, हमारा लुक कैसा रहेगा। तो अपने बिजनेस के लिए आपको मॉडलिंग आना कंपलसरी है आज के टाइम के हिसाब से। इवन मॉडलिंग तो छोड़ो, आज के टाइम में जो वॉक थ्रू बना के दे दे रहा है ना, उस पर बहुत ज़्यादा क्लाइंट्स आ रहे हैं, और ये स्ट्रक्चर सिस्टम तो हम लोग समझते हैं ना, वो तो समझते भी नहीं है कि फुटिंग को इतना बड़ा क्यों कर दिया है सर ना। मेरे कंपनी में ना ये एक व्यू का 3D व्यू का हाँ 5,000 लेती है मैम। हम हाँ, मैं खुद ही 7,000 लेता हूँ। वही तो सर बना दी, अब कुछ नहीं, अगर एक्सटीरियर चाहिए तो हाँ बस स्केचअप में तो है ना कि एक रेक्टेंगुलर बना दिए जो साइज एंड शेप है, और बस बस आगे का काम कर दिए, बस दे दिए कुछ पांच है हजार ही नहीं उसमें और कुछ, लुमियन लुमियन पर वर्क करके इतना इजी टास्क कर देता है लूमियन में बस लुमियन, लेके चले गए, रेंडर करके फटाफट दे दिया क्लाइंट को। बस तुरंत 2 से 5 मतलब 5 से 10 मिनट क्या होता है अभी देखो, मटेरियल देखो को लगाई कुछ खत्म। कंपनियां तो क्या करते हैं ना, जैसे कि अभी उनके पास टाइम हो गया ना, उनको काम करते करते उनके पास प्लान बने हुए रखे हुए हैं, ठीक है। अब मैं कोई प्लान बनाता थोड़ी हूँ ज़्यादातर, ठीक है, ज़्यादातर प्लान हमारे पास रेडी रखे हुए हैं, ठीक है। अब वो प्लान अगर क्लाइंट ने पूछा मांगा, फटाफट क्या किया, उसी प्लान में थोड़ी सी उनकी रिक्वायरमेंट को मैच कराते हुए चेंज करके दे दिया है ना। तो
कंपनी ये सब कभी, चीज हम देखे। हाँ ये कोई भी, कोई कल तुम डिटेलिंग की डिस्कस कर रहे थे ना, कोई भी डिटेलिंग करता ही नहीं है, ठीक है। एक डिटेलिंग का सैंपल रखा हुआ है, फटाफट फॉरवर्ड किया, थोड़ी चेंजिंग करके लो जाओ। सेम ऐसे ही मॉडलिंग में होता है, और स्ट्रक्चर्स की जो एनालिसिस होती है ये हमेशा नया करना पड़ता है, क्योंकि हर फ्रेम पे सर लोड का चेंजिंग्स कुछ ना कुछ हो जाएगा, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, तो ये करना भी चाहिए। कुल मिला के कोशिश करो कि अभी स्ट्रक्चर्स को कर लो, और इन फ्यूचर क्या करना, टेकला स्ट्रक्चर्स कर लेना, अपना जो ऑफर वगैरह आता रहता है उससे ना नॉमिनल कॉस्ट में टेकला सर स्ट्रक्चर लेके। हम आपसे पूछने वाले थे अभी। हाँ सर नहीं एक टेकला दो और कुछ बता दीजिए कोर्स सर, मुझे भी इंटरेस्ट आया का। ये डिटेलिंग वाले में, तो मैं भी हाँ टेकले का पूछना चाह रही थी कि इसका अगर नेक्स्ट कभी होगा ना तो मतलब हमें बताइएगा, अभी क्योंकि हमने, सर आप बोले थे जनवरी में करेंगे, हाँ जनवरी में हम बोला था, आपसे बट पूछे मेरा थे। ना ये देख रहे हो ये पढ़ रहा हूँ आजकल मैं इतना ढेर सारा क्वेश्चन, ठीक है, तो मेरा है पेपर, ठीक है, तो जनवरी में पेपर खत्म हो जाएगा, उसके बाद कैसे में सर? ये लॉ यूपीएससी का, दे रहे आईएएस लॉ का है ये। लॉ, हाँ मतलब कि तो खुद घर बनाइए, खुद केस लड़िएगा। ठीक है, वही माइंड में था, ठीक है। तो क्या बोलते हैं, मेरा एक्चुअली जो घर है ना वो कोर्ट से जो सटा हुआ घर है, ठीक है, तो मतलब कि बचपन से बड़ा इंटरेस्ट आया मुझे लॉ में, तो इसलिए मैंने अभी लॉ की पढ़ाई कर रहा हूँ। तो जनवरी में मेरा है पेपर, तो जनवरी में तो मैं वैसे भी छुट्टी पे ही हूँ पूरा, तो क्या बोलते हैं उसके बाद हम लोग क्या अच्छा, बोलते हैं उसके इसलिए बाद, आप कह रहे हैं 2 हफ्ता में बंद कर देंगे। ठीक है, क्यों पेपर आ जाएगा तो भाई सीधी सीधी बात है, ठीक है, फर्स्ट प्रायोरिटी है वो, तो क्या बोलते हैं पेपर आ जाएगा तो उस जाऊंगा पेपर देने के लिए, और फिर उसके बाद तब स्टार्ट करूंगा। उसके बाद स्टार्ट करने का मैंने एक प्लान किया हुआ है, मतलब सिलेबस उस पर डिजाइन कर रहा हूँ, अभी कल भी वर्क किया उस पर रात में, तो क्या बोलते हैं डिजाइन ऐसा कर रहा हूँ कि कोई भी स्टील स्ट्रक्चर्स हो, जैसे अपने पास आरसीसी का तो पूरा सोल्यूशन है, स्टील स्ट्रक्चर्स कोई भी हो, ठीक है, चाहे हैंगर्स हो एयरक्राफ्ट का, या फिर पीबी हो, या फिर कोई वेयर हाउस हो, मतलब कुछ भी डिजाइन करना हो, तो विथ स्टैंडर्ड्स कैसे उसको डिजाइन कर सकते हैं, उसका सिलेबस पूरा रेडी कर रहा हूँ, तो ऐसा ही कुछ यस डिजाइन सर, कर ये चीज हम पूछ, यस सर यही। ये जानना था। और सर रेविट में हम थोड़ा एक लेवल करके स्टैंडर्ड ड्राइंग जा रहे हैं प्रिपेयर करने, ठीक है। हम आपको भेजेंगे तो आप देखो, ये फाउंडेशन ग्राउंड लेवल प्लिंथ लेवल सब दिए थे हम। बोल रहे हैं क्या सोच रहे हैं कि उसको करके फुटिंग का और उसका एक ड्राइंग को, मतलब कि लास्ट में जब किसी भी क्लाइंट को देना उसको एडिट करें, या फिर स्टैंडर्ड बना दें और उसको रख लें अपने पास। बिल्कुल कर सकते हो। तो हाँ, तो इसलिए सर हम आपको वैसे करके दे रहे हैं। और तो उसमें सर कुछ कुछ और बताइएगा कि उसमें क्या छूट रहा है। लाइक टाई बीम का बिल्कुल एक होता है ना नॉर्मल, एक होता है कि मतलब कि पैरेलली जा रहा है, मतलब दो तरफ से आ रहा है टाई बीम, तो उसका कैसे डायरेक्शन दिखा दे, ये सर उसमें सर थोड़ा गाइड कर दीजिएगा। और सर रिटेनिंग वाल और शियर वाल का रेविट में कैसे करेंगे? बहुत इजी है, ठीक है, कल बता दूंगा, ठीक है। क्या बोलते हैं वॉल, और सर सिंपल वॉल बन, नेवीएट में भी सर वो दिक्कत आ रहा था, अल्टरनेट नहीं हो रहा था। नेविगेट का यही प्रॉब्लम, मैंने पहले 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 बता दिया था ना, नेविगेट जो है पूरा सोल्यूशन नहीं है, ठीक है, नेविगेट फ्री प्लगइन है ना, और अभी कैसा होता है कि क्या बोलते हैं चाहे तो उसकी कोड को हम चेंज करवा सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमारे पास लाइसेंस वर्जन, देखा होगा बाई नॉक ऑप्शन आता है, ठीक है, अगर लाइसेंस वर्जन पे होता तो तुम क्या कर सकते हो, डायरेक्ट उनके टीम को कॉन्टेक्ट कर सकते थे, वो कोड चेंज करके सही करके दे देते तुमको, ठीक है, तो यही एक प्रॉब्लम होता है उसमें। बाकी एक्सेस करने का मेथड हमेशा सेम ही रहता है, करो कल हम लोग डिस्कस करेंगे, अभी डेमो स्ट्रक्चर्स का लेक्चर 4 और 5 वॉच करोगे ना तो मैंने ऑलरेडी काफ़ी चीज़ें बता रखी हैं क्लास के अंदर, तो उससे और क्लियर हो थ्री जाएगा। तक तो देख लिए। हाँ तो 4 5 कर लो आज, मैं क्वेश्चन बैंक तैयार करता हूँ तो लोग के लिए कि स्ट्रक्चर्स में क्या क्या क्वेश्चन तैयार कर मतलब पूछ सकते हैं, ठीक है, सर एक चीज पूछनी थी, जैसे बोलो। आईएएस कोड में अमेंडमेंट्स होते हैं तो कोई अमेंडमेंट्स नहीं पूछेगा ना? अमेंडमेंट पूछेगा तो फिर कितना रटोगे, हाँ वही बात, मतलब वो तो हमेशा कुछ ना कुछ दिन में होता ही रहता होता है। ही रहता है, तो वो तुम एक्चुअली वो सब तो वो पूछते हैं जो कॉलेज वॉलेज में पूछते हैं, ठीक है, जो कॉलेज वॉलेज में पूछते हैं वो लोग अमेंडमेंट वगैरह पूछते हैं, क्योंकि जो जो एम टेक उमटे के वो जो वाइवा वगैरह लेते हैं, ठीक है, कैसे वो हाँ लोग खाली है, वो खाली नसेस के वो लोग दिन भर वही आईएस कोड के इधर उधर चल रहे हैं, राइट, तो उनको वो सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है, हमारे लिए तो इतना ज़्यादा, क्योंकि मेरे को खुद ही अमेंडमेंट नहीं याद रहते, ठीक है, पढ़ा रहता है भूल जाता है, क्योंकि सीधी सीधी बात है, कोड जी, कितना याद हाँ करोगे ना, तो इसलिए मेरे अकॉर्डिंग वो इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है, अमेंडमेंट ठीक है। नहीं, और बल्कि उसके जगह पे क्या बोलते हैं जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है बस उतना प्रिपेयर कर लो। एक इनका मेडजी वालों का क्वेश्चन एक बड़ा अच्छा वो है, इन्होंने ना IS 800 और IS 18 IS 800 और IS 456 को शॉर्ट करके और उनके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो डिस्कस किए हैं एक बुक में, ठीक है, तुम लोग को नहीं मिलेंगे वो बुक,
मेरे पास रखा हुआ है, लेकिन कैसे कि वो उसमें देते हैं, वो लोग फाइल फॉर्मेट में देते हैं, तो बड़ा अच्छा है वो कि इसको शॉर्ट नोट्स बनाया एक तरीके से उन्होंने। शॉर्ट क्या है, एक्चुअली बुक है पूरा वो, IS 800 और IS 456 को शॉर्ट कर हैंडबुक दिया है, जैसा होगा कुछ। हैंडबुक जैसा है। ठीक है, अगर वो मिल जाए कहीं पे तो वो ले लेना। और क्या बोलते हैं, शायद इंटरनेट पे होगा जरूर, ठीक है इंटरनेट पे होगा, तो वो थोड़ा सा हेल्प कर देगा कि हाँ ये इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट अभी चेंज हुए हैं वो उन्होंने डिस्कस किए हुए हैं, क्योंकि वो ना ES के एग्जाम में आते हैं। जी ठीक है, और मैंने कभी ES दिया नहीं, कभी मन किया तो देखेंगे। चलो कल मिलते हैं, लेक्चर्स को कंप्लीट सर, कर आज का लो, मार्क्स ठीक क्या था? है। आज का मार्क्स बहुत अच्छा नहीं था, आज का मार्क्स था राजू का था 6 मार्क्स था, मोहित का था 6 और प्रीति का था 5, नितिन का था 4। ठीक है, क्योंकि नितिन का थोड़ा सा वो स्टार्टिंग में ही नींद में था वो। कोई बात नहीं, चलो ठीक है, तुम लोगों ने ट्राई किया, जो उन्होंने ट्राई नहीं किया उनसे तुम बेटर हो, इम्पोर्टेंट है। ठीक है। चलो।